ਜਾਣਾ ਐਕਸਾਈਟਿਡ ਹੈ ਖੋਲਣ ਵਾਸਤੇ ਚਲੋ ਜੀ ਇਧ ਜਾਣਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਕੀ ਤੇ ਜਾਣਾ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਐਂਡ ਕੇਸ ਐਂਡ ਕੇਸ ਆਰ ਯੂ ਗੋਨਾ ਓਪਨ ਇਟ ਜਿਬਰੀਲ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ਰਾ ਇਹਦੇ ਸਥਿਰ ਜੋ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਆ ਜਾ ਮਤ ਜਾਣਾ ਚਲੋ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਖਾਂਦੇ ਆ ਯੈਸ ਚਲੋ ਉਹ ਵੀ ਖਾਂਦੀ ਵੀ ਚਲ ਜਾਣਾ ਬੇਟਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਰਕੇ ਖੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ ਮੇਰਾ ਜਾਨ ਪਤਾ ਤਾਂ ਲੱਗ ਗਿਆ ਜਿਬਰੀਲ ਤੂੰ ਹਟ ਜਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸਾਈਡ ਤੇ ਹੋ ਜਾ ਦ ਵਾਂਸ ਆਰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਦ ਜਾਨਾ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਉੱਤੇ ਪੈਨ ਨਾ ਉਹ ਕਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਯਾ ਆਈ ਥਾਟ ਯੂ ਵਰ ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਸਮਥਿੰਗ ਨਿਕਾ ਜਾਨਾ ਇਹਦਾ ਕੀ ਹੈ ਥਰਡ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਲੇਟੈਸਟ ਹੈ ਚਲੋ ਜੀ ਛੋਟੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਨੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਇਹ ਛੋਟੇ ਨੇ ਹਾਂ ਬਸ ਇਹ ਚਾਰਜਰ ਹੈ ਚਾਰਜਰ ਵੀ ਨਾ ਲੇਕਿਨ ਵਾਲ ਚਾਰਜਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਸੇਮ ਚਾਰਜਰ ਇਹਦਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹ USB-C ਹੈ ਨਾ ਵਿਖਾ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਸਟ ਚਾਰਜਰ ਹੈ ਤੇ ਫਾਸਟ ਚਾਰਜਰ ਵਾਲ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਕਿਦੋਂ ਜੀ ਉਦੋਂ ਤੇ ਪੈਨ ਨਾ ਟੇਬਲ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਚਾਰਜ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਆਮ ਚਾਰਜਰ ਓਕੇ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਕਰਨਾ ਨਿਕਾਲੋ ਹਾਂ ਐਂਡ ਰੱਖ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਓਪਨ ਕਰ ਲੈਣਾ ਇਹਨੂੰ ਚਲੋ ਚਲੀ ਦੇ ਵਿਖਾ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦੀ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਸੇਮ ਇਹ ਦੇਹਨ ਬਈ ਤੇ ਜਾਣਾ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੇ ਜਾਣਾ ਇਹਦੋ ਖੁੱਲਦੇ ਨਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਇਹਦੇ ਰੱਖ ਜ਼ਰਾ ਸਾਈਜ਼ ਬਰਾਬਰ ਵੇਖੀਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋਨ ਨੇ ਇਹਦੇ ਕਿਤੇ ਰੱਖਦਾ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਓ ਛੋਟੇ ਨੇ ਨਾ ਟਾਈਨੂ ਪੁੱਤਰ ਖੋਲ ਚਲੋ ਓਕੇ ਪਹਿਲੇ ਇਹਨੂੰ ਖੋਲ ਇਹਨੂੰ ਇਹਨੂੰ ਕਰ ਨਿਕਾਲ ਓਕੇ ਪਹਿਲੇ ਕੇਸ ਖੋਲਦਾ ਪਿਆ ਅਮਾ ਹੋਰ ਹੈ ਇਹ ਜੀ ਇਹਦਾ ਕੇਸ ਇਹ ਵੀ ਐਪਲ ਤੋਂ ਹੀ ਇਸ ਲਿਆ ਹੈ ਅਮਾ ਹੋਰ ਹੋਰ ਹੈਂਡੀ ਹੈ ਹਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਂਡੀ ਹੈ ਵੈਸੇ ਵਾਕਈ ਐਂਡ ਇਹ ਜੀ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਚਲੋ ਬਈ ਜਾਨਾ ਪੁੱਤਰ ਖੋਲ ਲਿਆ ਆਈ ਗੈਟ ਸਕੇਅਰਡ ਵੈਨਵਰ ਆਈ ਟੇਕ ਦੈਟ ਆਫ ਦੈਟ ਆਈ ਫੀਲ ਲਾਈਕ ਆਮ ਗੋਨਾ ਫੋਰਗੇਟ ਦੇਖਾ ਹਾਂ ਕਿਊਟ ਅੱਛਾ ਬਈ ਉਹ ਖੋਲ ਜ਼ਰਾ ਉਹ ਵਾਲਾ ਜਾਨਾ ਨਹੀਂ ਓਕੇ ਬਈ ਅੱਛਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦਾ ਵੀ ਫਰਕ ਹੈ ਤੇ ਜਾਨਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ ਨਾ ਚਲੋ ਅੱਛਾ ਹੋ ਗਿਆ ਚਲੋ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ ਦਾ ਕਵਰ ਨਿਕਾਲ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਪੁੱਟ ਦੈਟ ਆਨ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸਪੋਸਡ ਟੂ ਡੂ ਦੈਟ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਕੇਸ ਹੈ ਛੋਟਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਸ ਲੈ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਐਪਲ ਦਾ ਹੁਣ ਏਮਪਲੋਈ ਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਉਸੇ ਚਾ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੇਸ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸਾਈਜ਼ ਹੈ ਰੀਅਲੀ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਤੇ ਸੇਮ ਅਸੀਂ ਆਰਡਰ ਕੀਤੇ ਹਨ ਇਹ ਬਾਬਾ ਦੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋ ਹਨ ਓ ਚਲੋ ਇਹਨ ਰਿਟਰਨ ਕਰ ਲਿਆ ਸਾਂ ਚਲੋ ਜੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਫੇਲ ਫੇਲਿਅਰ ਮਾਂ ਹੈ ਜਾਨਾ ਕੱਲ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਮਰਸੀਡੀਜ਼ ਉੱਥੋਂ ਅਗੇ ਚੇਂਜ ਕਰਵਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਕਿਸ ਸ਼ਾਮ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹੜੇ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਹੋ ਜਾ ਗਲਤ ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਚਲੋ ਵੀ ਮੈਂ ਤੇ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾ ਚਲੋ ਜੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਗਲਤ ਤੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਠੀਕ ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਦ ਠੀਕ ਜੀ ਜਨਾਬ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਟੂ ਮਾਈ ਚੈਨਲ ਅਨਦਰ ਡੇ ਅਨਦਰ ਵਲੌਗਰ ਮਾਈ ਲਾਈਫ ਕੈਸੇ ਆਪ ਸਭ ਲੋਗ ਉਮੀਦ ਕਰਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਆਪ ਸਭ ਲੋਗ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਣਗੇ ਮਜ਼ੇ ਮੇ ਹੋਣਗੇ ਮੈਂ ਵੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਠਾਕ ਮਜ਼ੇ ਮੇ ਤੋ ਪਹਿਲੇ ਆਪਨੇ ਦੇਖਾ ਜਾਨਾ ਕਿਆ ਹਮਨੇ ਜੋ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕੀ ਵੋ ਹੋ ਗਈ ਥੀ ਫੇਲ ਤੋ ਅਭੀ ਇਹ ਹਮ ਲੋਗੋ ਨੇ ਨਵੀਦ ਕੇ ਇਨਕੇ ਪਾਸ ਇਨਕੇ ਨਵੀਦ ਕੇ ਪਾਸ ਆਲਰੇਡੀ ਏਅਰਪੋਰਟਸ ਹੈ ਤੋ ਉਨਕਾ ਹਮਨੇ ਕੇਸ ਬਾਏ ਕੀਆ ਥਾ तो ये उनका केस आया तो कल ही तो जाना ने मुझे बोल दिया था कि अम्मा जो आपने बाबा के लिए केस ऑर्डर किया है वो भी रॉन्ग साइज़ का है तो वो आ तो गया आई डिलीवर हो गया लेकिन मैंने जब देखा तो अल्लाह ये भी ख़राब था लाइक इसके भी साइज़ गलत है मुझे नहीं पता एक्चुअली मैं स्टोर गई थी मैं खुद गई थी एप्पल स्टोर एंड एप्पल स्टोर पर जाके मैंने क्या किया था कि मैंने वहाँ पर जाके उनको बोला कि मुझे एयरपोर्ट दे दो और टू मुझे उनके केसेस चाहिए तो वहाँ का जो जो वर्कर्स हैं उन्होंने मुझे उठा के दिए पिक मैंने किया कलर एंड डिज़ाइन एंड प्राइस के मुताबिक लेकिन उन्होंने मेरी हेल्प की थी और इतनी बड़ी मिस्टेक हो गई तो जाना कहते हैं अम्मा वो क्यों जब बंदा ही जिस साड़ी हेल्प ही इतने गलत तरीके नल की थी तो जाना को तो उस पर ना काफ़ी गुस्सा भी आ रहा था कि अम्मा आप गई भी हैं और वो ख़राब हो गया तो अब ये चक्कर है अब हम फिर जाएँगे दोबारा ये मैंने कहा खोल के देखते हैं शायद ठीक हो तो जाना को गलत फहमी लगी होगी क्योंकि नवीद को लेदर में चाहिए था और दजाना को लेदर में नहीं चाहिए था तो जब नवीद ने मुझे मैंने वहाँ पर लेदर देखा तो लेदर अवेलेबल नहीं था
अब ये दोनों केसेस वापस जाएंगे और जाना कि एयरपोर्ट्स ठीक आ चुके हैं। इस महीने हम लोगों ने, मैंने आपको पहले बताया था कि हम बहुत ज़्यादा शॉपिंग कर रहे थे, इतनी ज़्यादा शॉपिंग की है, ग्रेजुअली आपको और भी पता चलता जाएगा कि क्या क्या चीज़ें आ रही हैं, क्योंकि मैंने ज़्यादा शॉपिंग ऑनलाइन ही की है। तो जैसे जैसे वो डिलीवर होती जाएंगी मैं आपको दिखाती रहूँगी। तो जनाब अब हो गया जी शाम का टाइम, तो मैंने जाना था मर्सिडीज़, और वो जाना का जो मैंने वो ओपनिंग की थी वो कल की थी, और ये है आज के दिन का। तो आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि हमें मर्सिडीज़ की लोनर मिली हुई है, तो ये दूसरा दिन है उसको लिए हुए, और आज हम लोग जा रहे थे उसको वापस करने। तो ये बिल्कुल जहाँ मैं अभी इस जगह पर कॉफ़ी पी रही हूँ, ये डिफरेंट जगह है, वो रेगुलर जगह नहीं है जहाँ पर मैं रोज़ जाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने कहा चलो यहाँ पर आज कॉफ़ी पीते हैं, क्योंकि इसके बिल्कुल साथ ही मर्सिडीज़ की डीलरशिप है। तो बस अभी वहीं पर जाएँगे और अपनी कार, हमारी कार वहाँ पर रेडी हो चुकी है, वहाँ से अपनी कार लेंगे और इनकी कार को उनको वापस करेंगे और फिर घर वापस आ जाएंगे। तो मैं पहले वो हंस रही थी, मैंने कहा कभी कभी ऐसा होता है ज़िंदगी में कि आप जो काम कर रहे होते हैं ना, कुछ डेज़ ऐसे होते हैं कि आपके सारे काम फेल हो रहे होते हैं। तो आज और कल में मैंने दो तीन चीज़ें बाय की, उन दो तीन चीज़ों में से जो मेजॉरिटी में था ना वो मेरा सारा काम ख़राब हुआ। और अब मुझे ये मसला है कि अब वो मैं ऑनलाइन वापस नहीं करूँगी, अब मुझे स्टोर जाना पड़ेगा, एप्पल के स्टोर भी। और मैंने एक दो चीज़ें और ऑर्डर की थी वो मैंने दिखाई नहीं, क्योंकि वो रॉन्ग आई थी तो वो दिखाने का फ़ायदा नहीं था। तो वो भी मुझे वेस्टेड ही जाना पड़ेगा उनको रिटर्न करने के लिए। लेकिन वो दुजाना कहता है अम्मा ये क्या चक्कर है। दुजाना का ना एक वो जब कोई चीज़ सोचता है ना कि कोई चीज़ ठीक होनी है, तो जब वो ख़राब हो जाती है तो उसका मूड भी ख़राब हो जाता है। अब उसको ये था कि मैंने एयरपोर्ट्स ओपन किया, मैंने इसको स्कूल लेके जाना है, मैंने इसको यूज़ करना है। लेकिन मैंने उसे बोला अनटिल कि तुम्हारे पास केस नहीं आता इसको यूज़ मत करो, क्योंकि अगर गिर जाएंगे उस पर स्क्रैचेस लग जाएंगे, क्योंकि बच्चे हैं, हाथ से चीज़ गिर सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो कहता ठीक है मैं यूज़ नहीं करूँगा। तो अभी ऑलरेडी उसके पास उसके पुराने वाले एयरपॉड्स मौजूद थे, तो मैंने कहा चलो एक दो दिन ये यूज़ करो, फिर मैं तुम्हें लेके जाऊंगी, आगे वीकेंड भी आ रहा है तो हम मिलके चले जाएंगे और मिलके जाके हम लोग कुछ चीज़ ख़रीद लेंगे। क्योंकि इस दफ़ा वो कहता है अम्मा तुसी हकल ले नहीं जाना, मैं तोड़े नाल जाना। उसको मेरे पे अब एतबार नहीं रहा, उसको लग रहा था कि जो वर्कर है उसने आपको बताया था कि आपने जो चीज़ पिक की है वो ठीक है, मैंने उसको बोला मेरा बच्चा, उसी ने उठा के दिए थे मुझे, मैंने उसको पे किया वहीं पर स्टोर में, तो मेरी ऐसी कोई मिस्टेक नहीं है, ये उसकी गलती थी। फिर आज मैंने एप्पल को कॉल की तो एप्पल ने मुझे बताया कि उनके पास तो अभी तक एयरपॉड 3rd जनरेशन के केसेस अभी तक उन लोगों ने रिलीज़ ही नहीं किए हैं। तो अभी वो ख़ुद भी वेट कर रहे हैं, तो अभी हमें भी वेट करना पड़ेगा। तो ये दजाना का जो वेट है ना ये लंबा होने वाला है। लेकिन अब वो मुझे बोल रहा था कि हम ऐसा करते हैं हम मॉल जाते हैं और वहाँ पे कोई जो दूसरे स्टोर्स होते हैं जहाँ पे आपको टेलीफोन की इन चीज़ों की एक्सेसरीज़ मिलती हैं वहाँ से हम ट्राई करते हैं। तो मैं उसे बोला वाई नॉट, हम चलेंगे और फिर आप ट्राई कर लेना और जो आपको अच्छा लगेगा आप ख़रीद लेना। तो अब इंशाल्लाह ताला ये हमारी बात जा पहुँची है जी नहीं ये वीकेंड पे, तो इस वीकेंड पे हम फिर जाएंगे मॉल और वहाँ से कुछ ना कुछ हम लेके आ जाएंगे। तो बस जनाब आप देख लें कि यही लाइफ होती है, लाइक बच्चों के साथ आप बच्चों की पसंद के मुताबिक उनकी मूड्स के मुताबिक आपको चीज़ें करनी पड़ती हैं। और माशाल्लाह आपने देखा दजाना है वो या बैबरस मिकाएल जिब्राइल ये बहुत ज़्यादा ज़िद नहीं करते हैं मेरे साथ। तो जब ये ज़िद नहीं ना करते हैं तो मेरा दिल करता है कि अगर ये कुछ चीज़ नहीं भी कहते तो मैं इनके लिए कर दूँ। क्योंकि जब बच्चे ज़िद करते हैं ना तो आप उनकी ज़िद तोड़ने के लिए आप उस चीज़ को डिले करते हैं कि नहीं जी अभी ये चीज़ नहीं करेंगे कल करेंगे, कल नहीं परसों करेंगे। लेकिन जब आपके बच्चे ज़िद नहीं करते हैं, तंग नहीं करते हैं, तो फिर हमारा ख़ुद से दिल करता है कि हम चीज़ों को ठीक से कर दें। जनाब अभी मैं आ चुकी हूँ घर और खाना मैं बना के गई थी, दाल चावल, मज़ेदार दाल चावल मैंने बनाए थे और साथ में आके बस शामी कबाब फ्राई किए हैं, अचारी प्याज मैं बना के गई थी, रायता भी बना के गई थी। तो अभी बस मैंने इसको डिश आउट किया और अब हम लोग इसको इन्जॉय करेंगे। मेरे घर में दाल चावल सब लोग शौक से खाते हैं, लेकिन अगर दाल चावल के साथ ये सारे लवाजमात लाइक सलाद, चटनी, रायते, ये चीज़ें एंड मीट की कोई चीज़ भी, बेशक फ़िश बना लें, शामी कबाब फ्राई कर लें, या आपके पास कोई रोस्ट वगैरह पड़ा है, टिक्का कबाब पड़े हैं, कुछ भी पड़े हैं, वो आपको साथ देने हैं, तो ये बहुत शौक से खाते हैं। अभी हम करेंगे हमारा आज का डिनर इन्जॉय। उम्मीद करती हूँ कि मेरा आज का ये व्लॉग भी आपने हमेशा की तरह आपने इन्जॉय किया होगा। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा है तो इसको लाइक भी कीजिएगा और कल वापस आइएगा मेरे चैनल पे मेरे कल के व्लॉग देखने के लिए, क्योंकि मुझे पता है जो अगर आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा है तो कल का व्लॉग भी आप ज़रूर इन्जॉय करेंगे। तो चलें जनाब मैं ले लूँगी आपसे इजाज़त, मिलती हूँ कल आपके साथ सेम टाइम पर सेम चैनल पर एक नए व्लॉग के साथ। तब तक रखिएगा आप अपना ख्याल, मुझे रखें दुआ में याद, टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।